सारेगामा कारवा 2.0। कुछ गाने समुंदर जितनी गहरी मोहब्बत पर बनते हैं, पर जो गाने उसकी गहराई में डूबने वाले एहसास पर बने हो, उन्हीं को तो हम कहते हैं प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे। नमस्कार, मैं हूं रुचि आपके साथ, और आज हिंदी सिनेमा का एक ऐसा गाना हम सेलिब्रेट करने वाले हैं जो कि मेरे दिल के बड़े करीब है। 4th of July है आज, और आज का प्लैटिनम सॉन्ग है निकाह फिल्म का गाना चुपके चुपके रात दिन, जिसे गाया और कंपोज किया है गुलाम अली साहब ने, और लिरिक्स हैं हसरत मोहानी जी के। गुलाम अली साहब 20 साल की उम्र से लाहौर में रेडियो पाकिस्तान के लिए गाया करते थे, लेकिन जब उन्होंने निकाह फिल्म में चुपके चुपके रात दिन गाना गाया, तब जाकर के उन्हें एक्चुअल पॉपुलैरिटी मिली। आइए शुरू करते हैं आज का प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है, चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। ओरिजिनली ये गाना एक गजल थी जिसे हसरत मोहानी जी ने लिखी थी, लेकिन उसमें 17 कपलेट्स थी, लेकिन निकाह फिल्म में गुलाम अली साहब ने सिर्फ 3 ही कपलेट्स गाए थे। और जब ये गाना हिट हो गया, तब गुलाम अली साहब से कई स्टेज शोज और म्यूजिकल गैदरिंग्स में इस गाने की डिमांड की जाती थी, और तब जो बाकी के कपलेट्स थे वो भी यूं ही खुश होकर के गुलाम अली साहब गा दिया करते थे। तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा, तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा, और तेरा दांतों में वो उंगली दबाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। आज का प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे सुन रहे हैं आप मेरे यानी रुचि के साथ। इस गाने के कई वर्जन्स बने थे बाद में, जिसे इंडस्ट्री के नामचीन सिंगर्स आशा जी, जगजीत साहब, हंसराज हंस जी ने गाया था। वैसे निकाह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हुई थी और उस साल की टॉप 10 फिल्मों में से 6 नंबर पर आई थी। ऑल्सो इस फिल्म में B.R. चोपड़ा जी को लगा था कि सलमा आगा जी एक टोटल न्यू कमर हैं बॉलीवुड के लिए, तो वो ठीक से काम कर पाएंगी या नहीं, इसीलिए उन्होंने पहले सलमा जी को ट्रेन किया था, अच्छे से बैठ करके फिल्मों के बारे में सिखाया, समझाया, पढ़ाया था, और उसके बाद लॉन्च किया था एज द हीरोइन ऑफ निकाह। और म्यूजिक की बात करूं तो इस फिल्म में MD रवि जी और फिल्म मेकर B.R. चोपड़ा जी ने कुछ 9 साल के बाद साथ में काम किया था, और क्या खूब काम किया। चोरी चोरी हमसे तुम आकर मिले थे जिस जगह, चोरी चोरी हमसे तुम आकर मिले थे जिस जगह, मुद्दतें गुजरी पर अब तक वो ठिकाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू
बहाना याद है। तो ये था आज का प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे, चुपके चुपके रात दिन, जिसे मैं और आप सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैं हूँ रुचि आपके साथ। निकाह फिल्म का नाम पहले तलाक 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 रखा गया था। उस दौरान मुस्लिम कम्युनिटी ने ऑब्जेक्शन उठाया था इस टाइटल पर। कुछ मुस्लिम्स तो ये भी कह रहे थे कि अगर वो अपनी बीवी के सामने इस फिल्म का टाइटल बोलेंगे तो उनकी शादी सच में टूट जाएगी, और इसीलिए इस फिल्म का टाइटल निकाह कर दिया गया था। आपको ये बात तो नहीं पता थी, ऐसी ही और भी बातें बताऊंगी आपको, लेकिन उसके पहले सुनाती हूँ आपको अगला गाना। लगी आज सावन की फिर वो छड़ी है, सुनिए जरा। आज का प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे, जिसे मैं यानी कि रुचि और आप सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो है निकाह फिल्म का गाना चुपके चुपके रात दिन। निकाह फिल्म को बेस्ट डायलॉग्स के लिए फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। और जानते हैं आप, बीआर चोपड़ा साहब ने प्रोमिनेंट मुस्लिम्स के लिए फिल्म का स्पेशल प्रीव्यू शो रखा था, ताकि वो फिल्म का कॉन्टेंट समझें और जाने कि फिल्म कोई भी कम्युनिटी या फिर लॉ के अगेंस्ट नहीं है। मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव्स जिन्होंने फिल्म देखी वो काफ़ी सेटिस्फाई हुए थे विद द कंटेंट ऑफ द फिल्म, और बाद में फिल्म सारे थिएटर्स में बिना किसी प्रॉब्लम के रिलीज़ की गई थी। चलिए फिलहाल सुनाती हूँ आपको अगला गाना, और वापस आएंगे तो फिर से सुनेंगे आज का प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे।
दिन ढल जाए हाय रात न जाए तू तो न आए तेरी याद सताए दिन ढल जाए हाय रात न जाए तू तो न आए तेरी याद सताए दिन ढल जाए जिनके सब जग छोड़ा और हुए बदनाम उनके ही हाथों हाल हुआ ये बैठे हैं दिल को थाम अपने कभी थे अब है पराए दिन ढल जाए हाय रात न जाए तू तो न आए तेरी याद सताए दिन ढल जाए फुहारे ऐसी ही थी बरसात खुद से जुदार जग से पराए हम दोनों थे साथ फिर से वो सावन क्यों ना दिन ढल जाए हाय रात न जाए तू तो न आए तेरी याद सताए दिन ढल जाए प्लैटिनम सॉन्ग बना हुआ है सुपर हिट गाना चुपके चुपके रात दिन गुलाम अली साहब का ये गाना उनका ओरिजिनल वर्जन। आई होप आपको आज का ये गाना और इससे जुड़ी सभी बातें बेहद पसंद आई हों। अगर हाँ तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि आपको आज का ये शो कैसा लगा। उसी के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, सारेगामा म्यूजिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
मैं यानी कि रुचि कल फिर से आ जाऊंगी एक नए गाने के साथ, लेकिन उसके पहले सुनाती हूँ आपको आज का प्लैटिनम सॉन्ग ऑफ द डे फिर से मेरे सारे गामा कारवा से। सुनिए जरा। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। हम अब तक आशिकी का वो जमाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा। तुझसे मिलते ही वो कुछ बेबाक हो जाना मेरा। और तेरा दांतों में वो उंगली दबाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। चोरी हमसे तुम आकर मिले थे जिस जगह। चोरी चोरी हमसे तुम आकर मिले थे जिस जगह। मुद्दतें गुजरी पर अब तक वो ठिकाना याद है। हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है। चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। खींच लेना वो
पर्दे का कोना दफतन खींच लेना वो मेरा पर्दे का कोना दफतन और दुपट्टे से तेरा वो मुंह छुपाना याद है हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है पहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए दो पहर की धूप में मेरे बुलाने के लिए वो तेरा कोठे पे नंगे पांव आना याद है हमको अब तक आशिकी का वो जमाना याद है चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना